गौतम और आप लोग देख रहे हैं किशोर साउंड और कैबिनेट। आज मैं आपको एकदम झकास चीज लेके आ रहा हूँ। आप इधर में सीधा देरी ना करते हुए इधर में दिखाता हूँ, ठीक है। देखो आज हम लोग वेब मास्टर कंपनी का MT1601 लेके आ रहे हैं, ठीक है। ये वेब मास्टर कौन सा कंपनी होने स्टेज प्रो घर का है। ये मॉडल है वेब मास्टर मॉडल का MT1601, ठीक है। इसको देरी ना करते हुए सीधा मैं इसको खोल के दिखाता हूँ और साउंड चेक करके दिखाता हूँ। अभी आपके लिए केवल मैं वीडियो बनाने के लिए इसको अनबॉक्सिंग खोल रहा हूँ, क्योंकि इसका साउंड चेक भी हो चुका है, सब कुछ हो चुका है, ठीक है। देखो वेब मास्टर MT1601, ठीक है। एकदम मैट ब्लैक कलर में है, देखो, और कुछ भी नहीं है। पावर लिमिटर, सिग्नल पावर, आगे में इतना लिखा है। अब पीछे में आओ, देखो केबल देखो भाई कितना मोटा केबल है, ठीक है। टर्मिनल, स्पीकर सॉकेट दिया गया है, लिमिटर, सेंसिटिविटी, ऑपरेशन मोड, चैनल ए, चैनल बी, लो पास, हाई पास। MT1601 जैसा होना चाहिए, सेम 1601, कोई भी कंपनी का 1601 जैसा ये देखने में। लेकिन इसमें 4 गो फैन लगा हुआ है, 1 2 3 4। मैं भी आपको अंदर से खोल के भी दिखाऊंगा। 4 गो पंखा लगा है, लेकिन ठीक है। आप सोचो भाई, 4 गो पंखा लगा है अंदर में, मोस्टपेट ट्रांजिस्टर कितना लगा होगा आपको मालूम चल जाएगा। अभी खोलने से पहले मैं सीधा इसको साउंड चेक करके दिखाऊं या पहले खोल के दिखाऊं? मेरा ख्याल से मैं पहले खोल के दिखाता हूं, उसके बाद मैं साउंड चेक करके सुनाता हूं, ठीक है। अभी देरी ना करते हो, सीधा इसको खोल के दिखाते हैं। अभी इसको हम लोग अभी खोलेंगे, अंदर में क्या है लगा हुआ मैं आपको दिखाता हूं। अभी हम लोग खोल चुके हैं, अभी इसको हम लोग खोल के दिखा रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हो वेब मास्टर, देखो ये अंदर का, ठीक है। ये अंदर का क्या क्या लगा हुआ आप खुद चेक कर लो भाई, हम लोग से ज़्यादा आप जानते हो, ठीक है। ट्रांसफार्मर देखो, यूज एक तो बड़ा सा ट्रांसफार्मर दिया है। और देखो मोस्टपेट ट्रांजिस्टर गुला 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ऊपर 15 नीचे, 15 ऊपर 15 नीचे, माने 60 पीस ट्रांजिस्टर दिया हुआ है, जिसको मोस्टपेट भी कहा जाता है। और देखो 1 2 3 4 पीस पंखा दिया गया है। और इसको क्या बोलते हैं आप लोग का भाषा में? कैपेसिटर बोलते हैं, ठीक है। इसको कैपेसिटर बोलते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, माने 12 पीस। लंबा लंबा, कम से कम 6 इंची लंबा होगा, देखो भाई 6 इंची लंबा कैपेसिटर दिया गया है, देखो। और आप लोग का हिसाब से एम्पलीफायर कैसा है भाई, कमेंट करके बोलो। अच्छा होगा तो भाई अच्छा बोलना, खराब होगा तो खराब है। अपने पास जो है हम लोग सीधा सादा रूप से आप लोग को दिखा दिए हैं। देखो अंदर में फ्यूज भी लगा हुआ है, देखो एकदम सरल सादा भाषा में अपना पास यही माल है भाई, जो है वो है अपना पास। देखो आगे से देखो वेब मास्टर 1601, ये देखो इसका आप लोग का पूरा डिटेल मैं स्क्रीन में दे दूंगा, ठीक है। इसमें डंपिंग फैक्टर मोटा मोटी 800-900 या 1000-1200 कुछ भी हो सकता है, मैं आपको देख के बोल दूंगा। जो है वो सीधा मैं देख के आपको बोल दूंगा, ठीक है। देखो अभी हम लोग मशीन खोल के रखे हैं। ये चैनल में 4 ohms लोड दिए हैं और ये चैनल में 2 ohms लोड दिए हैं, ठीक है। अभी 2 ohms बोले तो 2 डबल 15 उधर में बज रहा है और ये सिंगल 18 इधर बज रहा है। अभी सबसे पहले ये चैनल का चेक करते हैं। बोले मारो आरो एक दाओ, हाँ देखिए क्लिप 0 है, समझ गए, क्लिप एकदम 0 है। अब 2 ohms बजा के सुनते हैं।
एक ही बार में दोनों चैनल को लोड देके देखेंगे, ठीक है। अभी मैं आपको प्रूफ करके दिखा दिया, ये एम्पलीफायर में एक चैनल में 2 ohms बज रहा है, एक चैनल में 4 ohms बज रहा है, ठीक है। भाई देखो मशीन एकदम जबरदस्त बज रहा है, ठीक है। जैसे कि लिया किसने लिया, ये भाई ने, ठीक है। भाई आप कहाँ से हो भाई, बोलो। मैं तो रायगंज से। रायगंज पश्चिम बंगाल से हैं। और भाई अभी इसका रिजल्ट फिर घर जाके देने वाले हैं, कुछ दिन बाद में भाई वीडियो बना के भेजेंगे, ठीक है। अब जैसे कि ये भाई रायगंज से आए, ये पहले भी मेरा कैबिनेट ले चुके हैं, इसीलिए भाई को लेके आए हैं, ठीक है। अभी आप देख सकते हो इसमें इतना लोड दे के हम लोग अभी एक वेब मास्टर का 1601 चेक किए थे, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो भाई चैनल को एक सब्सक्राइब करके, एक लाइक करके चैनल को शेयर भी कर सकते हो। अगर किशोर भाई अच्छा लगता है, ज़्यादा प्यार करते हो तो भाई हमसे चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक करके वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा भाई। बस आज के लिए इतना ही भाई, दूसरा वीडियो मिलेंगे। नमस्कार और धन्यवाद।